अस्सलाम वालेकुम, मैं मोहम्मद नासिर और आप देख रहे हैं इजी इलेक्ट्रॉनिक्स बाय नासिर। उम्मीद करता हूँ कि सब दोस्त खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज की वीडियो में ये मेरे पास एक एलसीडी मौजूद है, ठीक है। इसको हम रिपेयर करना सीखेंगे। तो इसको फॉल्ट क्या है कि इसकी वॉइस की प्रॉब्लम है, ठीक है, यानी कि इसकी आवाज़ नहीं आती। बाकी ये ओके है, ये चलती है, ठीक है। मैं इसका स्विच लगाता हूँ, ठीक है। इसको हम चलाते हैं, चेक करते हैं। तो इसका वॉइस का जो प्रॉब्लम होता है, ठीक है, उसको हम किस तरीके से सॉल्व कर सकते हैं, ये आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो स्किप मत कीजिएगा, ठीक है। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। और आपसे एक रिक्वेस्ट भी, अगर अभी तक आपने मेरा चैनल इजी इलेक्ट्रॉनिक्स बाय नासिर सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस कर लें, ताकि हर आने वाली नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन दोस्तों आपको मिल सके। तो ये मैंने कवाली इस पर प्ले की है। तो ये आप देख सकते हैं वॉल्यूम इसका फुल है, लेकिन इसकी आवाज़ नहीं आ रही। तो वॉइस का जो प्रॉब्लम होता है, ठीक है, इसको इसको दो तीन जो है ना फॉल्ट हो सकते हैं। अगर इसकी एलसीडी की वॉइस ना आए तो इसको दो तीन फॉल्ट हो सकते हैं, जो मैं आपको बता सकता हूँ, जो मेजर फॉल्ट इसके होते हैं, ठीक है। नंबर 1 पे इसके स्पीकर ख़राब हो सकते हैं। नंबर 2 पे इस पर जो कार्ड लगा होता है, ठीक है, ये वाला कार्ड, ये इसमें कार्ड लगा होता है, इसमें जो ये आईसी होता है, साउंड आईसी, ये ख़राब हो सकता है, ठीक है। अगर ये साउंड आईसी इसका ख़राब हो जाए तो फिर ये जो पिन लगी होती है, इसमें एक्स्ट्रा बूफर बाहर लगाकर आप इससे वॉइस ले सकते हैं, ठीक है। तो अगर ये भी ख़राब हो जाए, अगर आईसी मुकम्मल ख़राब हो तो फिर ये भी जो पिन है इसकी नहीं चलती। अगर आधा आईसी ख़राब हो तो ये पिन चल सकती है। उसके अलावा एक और तरीका है इसका वॉइस का, वो भी आप चेक कर सकते हैं। इसके अलावा 5 वोल्ट की एम्प सर्किट किट आप इसके अंदर लगा सकते हैं। अगर आपकी ये पिन चलती हो तो इस पिन के ऊपर पहले भी मेरे चैनल पे वीडियो मौजूद है, ठीक है। एक ग्राउंड आपने लगा देनी है और एक पिन आपने जो इसकी वायर है ग्राम वाली 5 वोल्ट एम्प की, ठीक है, तो वो आपने यहाँ पे लगा देनी है इस साइड पे, ठीक है। तो इस तरीके से भी आप इसकी आवाज़ ले सकते हैं। इसके अलावा इसकी जो आईसी होता है, ठीक है, इसकी 5 नंबर पिन से भी आप वॉइस ले सकते हैं। यानी कि मुकम्मल ये तरीक़ेकार हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। उसके वॉइस अगर प्रॉब्लम हो जाए तो उसको किस तरीके से हम वॉइस से ले सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इसकी स्क्रू ओपन कर लेता हूँ और हम देखते हैं कि इसको किस तरीके से हम इसका जो फॉल्ट है ना वो सॉल्व आउट कर सकते हैं, ठीक है। बाकी मैंने जो इसमें फॉल्ट होते हैं, जो जिसकी वजह से वॉइस इसकी नहीं आती, वो कंप्लीट मैंने आपको बता दिए हैं, ठीक है। इसके अलावा और इसमें कोई फॉल्ट नहीं होता वॉइस की। तो दोस्तों, ये स्क्रू मैंने इसके ओपन कर लिए हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि अगर भी किसी भी एलसीडी में स्पीकर का फॉल्ट हो तो सबसे पहले इसे क्या करते हैं कि ये जो जैक होता है, ये स्पीकर का जैक होता है, ये जो कार्ड में लगा हुआ है, ये 4 वायर का, ये स्पीकर का ग्रिप होता है, ठीक है। तो ये स्पीकर की हम वायर यहाँ से उतार देंगे, ठीक है। तो मल्टीमीटर के ज़रिए स्पीकर चेक कर लेंगे। उसके अलावा स्पीकर के जो हम न्यू स्पीकर लगाकर वो इस जैक में इसकी वायर लगाकर चेक करते हैं, ठीक है, इसकी वॉइस आती है या नहीं आती। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, तो दोस्तों, ये स्पीकर है, एक्स्ट्रा मैंने लगा लिया, न्यू स्पीकर मैंने लगाया है, ठीक है। अब हम इसको ऑन करके देखते हैं कि इसकी वॉइस आती है या नहीं आती, ठीक है। अच्छा, तो दोस्तों, ये स्पीकर एक्स्ट्रा मैंने लगाया है, ठीक है, लेकिन इसकी वॉइस नहीं आ रही, ठीक है। एलसीडी हमारी चल रही है, ठीक है, लेकिन वॉइस इसकी जो है ना वो नहीं आ रही। यानी कि इसके स्पीकर का फॉल्ट नहीं है, इसके आईसी का फॉल्ट है, ठीक है। तो आईसी के फॉल्ट को हम सॉल्व आउट किस तरीके से करेंगे कि इसके अंदर हम लगाएंगे 5 वोल्ट एम्प सर्किट एक्स्ट्रा, ठीक है। तो वो हमने किस तरीके से लगाना है, उसके कनेक्शन हमने किस तरीके से करने हैं। ये वाला जो एम्प सर्किट है ये हम इसके अंदर लगाएंगे, ठीक है। यहाँ पे दोनों स्पीकर की वायर लगेंगी, लेफ़्ट और राइट की, ठीक है।
यहाँ पे इसकी 5 वोल्ट इसको करंट दिया जाएगा। 5 वोल्ट करंट हमने कहाँ से देना है, जहाँ पे ये यूएसबी लगी होती है इसके नीचे 5 वोल्ट होता है और उसके साथ जो है वो ग्राउंड होती है। ठीक है, ये ग्राउंड है, कहीं पे भी ग्राउंड आप लगा सकते हैं। ठीक है, उसके अलावा जो ग्राम की वायर है, एक ग्राउंड की हमने लगानी है सेंटर वाली, और साइड वाली जो है दोनों वायर वो हम लगाएंगे इसकी जो ये पिन है ऑक्स पिन इसके ऊपर। ठीक है, तो ये मैं कार्ड इसके स्क्रू ओपन कर लेता हूँ कार्ड के, और इसके हम कनेक्शन करते हैं। ठीक है, फिर मैं आपको इसकी टेस्टिंग भी करवाऊँगा। अच्छा, तो दोस्तों ये कनेक्शन मैंने इसके कंप्लीट कर लिए हैं। ठीक है, ये आप देख सकते हैं, ये दोनों स्पीकर की वायरें भी मैंने लगा ली हैं, और ये सर्किट के कनेक्शन आप देख लें। ठीक है, ये 5 वोल्ट का करंट दिया है मैंने इसको, सर्किट को एम्प सर्किट जो 5 वोल्ट का मैंने इसके अंदर लगाया है। ठीक है, उसके बाद ये जो दूसरे है, ये ऑक्स लीड पर मैंने ग्राउंड की वायर लगाई है, और जो ग्राउंड है वो यहाँ पे लगा दिया। ठीक है, तो ये कार्ड की मैं फिटिंग कर लूँ इसके अंदर। ठीक है, उसके बाद फिर हम इसकी जो है ना मैं आपको टेस्टिंग करवाता हूँ। ठीक है, कनेक्शन आपने देख लिए, अगर किसी की कनेक्शन की समझ ना आए तो आप कमेंट्स बॉक्स पे भी मुझसे पूछ सकते हैं। ठीक है, तो मैं इसकी फिटिंग कर लूँ, फिटिंग करने के बाद फिर मैं आपको इसकी टेस्टिंग भी करवाता हूँ। ठीक है दोस्तों, एलसीडी के रिलेटिव मेरे चैनल पे हर किस्म की वीडियोस मौजूद हैं। ठीक है, हर पार्ट की वीडियो मौजूद हैं। ठीक है, उसके अलावा टेप, ट्रैक्टर टेप जो होती है, ठीक है, हर किस्म की ट्रैक्टर टेप, चौक वाली, सादा, उसके अलावा 4440 BTL 4440 वाली। ठीक है, हर किस्म की वीडियोस मेरे चैनल पे मौजूद हैं। आप मेरे चैनल पर विज़िट करें तो आपको बहुत सारी इंफॉर्मेटिव वीडियो मिलेंगी। उसके अलावा इलेक्ट्रिक बोर्ड वगैरह की, ठीक है, हर किस्म की वीडियो मेरे चैनल पे मौजूद है। ठीक है, तो मैं इसकी थोड़ी सी मुझे फिटिंग कर लूँ। ठीक है, फिर मैं आपको इसकी टेस्टिंग भी करवाता हूँ। अच्छा दोस्तों, ये मैंने ऑन कर लिया। ठीक है, तो अब हम इसकी आवाज़ जो है ना वो टेस्ट करते हैं। तो ये आप देख सकते हैं आवाज़ इसकी ओके हो चुकी है। ठीक है, तो दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल एजी इलेक्ट्रॉनिक्स बाय नाज़िर सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें, और बेल आइकन के बटन को लाजमी प्रेस कर लें, ताकि हर आने वाली नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन दोस्तों आपको मिल सके। तो दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।